Hello everyone. Hello guys, we are taking to the most beautiful place in Mcleodganj because we are in Mcleodganj, which is Dharamshala Waterfall. Yes, दिखाने वाले हैं हम आपको एक बहुत ही खूबसूरत झरना जो कि मैक्लोडगंज की शान है, जिसका नाम है धारमशाला वाटरफॉल। थोड़ी सी चढ़ाई चढ़ के जाना पड़ता है क्योंकि थोड़ी सी अराउंड 1 किलोमीटर का रास्ता है, पैदल आपको ट्रैक करके जाना पड़ता है, बट इट्स वर्थ गोइंग देयर। ओके, सो विल शो यू दैट जस्ट इन मोमेंट्स। दोस्तों बहुत ही शानदार मौसम हो रखा है, बादल आ रहे हैं नीचे, एंड वील जस्ट शो यू इन मोमेंट व्हाट एक्चुअली इट लुक्स लाइक टू कम एट दिस मच टॉप, राइट। इट्स अमेजिंग व्यू हेयर। दिखाता हूँ मैं आपको, बहुत ही शानदार वाटरफॉल है ये। एंड जस्ट 3, 2, 1